हेलो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं कि आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे। दोस्तों, रास्ते में आते-आते मैं गई थी अपने माऊ के लिए खाना खरीदने। जी हाँ, और जहाँ से मैं खाना लेती हूँ ना, मेरे माऊ के लिए वहाँ पे थे ये पैरोट और ये इतने सुंदर लग रहे थे वहाँ पे टूँ, टूँ, टूँ एक-दूसरे से ऐसे बात कर रहे थे कि मेरा ध्यान इनके ऊपर चला गया और मैं लगी इनसे खेलने और जब मैं इनसे खेल रही थी, उँगली दिखा रही थी, तो ये मुझे काटने को दौड़ रहे थे। उसके बाद मैं आ गई घर, तो मैंने क्या देखा, देखिए महाशय कैसे चैन से सो रहे हैं। इसको मैंने उठाने की बहुत कोशिश की पर ये उठा ही नहीं, इतना सो रहा है।